ओके सो आज संडे और आज हम लोग ऑफ रोड राइड पे आए हैं समर स्प्रिंट 2। ये गुड़गांव फरीदाबाद रोड पे है। वैभव और मैं क्षितिज। सो वैभव इज गोना टेक लीड। चलो वैभव। धाम देखते हैं आज। ये रास्ता दमदमा लेक जाता है। आज हम लोग इधर चलेंगे। राइट राइट राइट। अभी हम लोग कहीं घुस के खोते हुए आओ। कैसे निकलेगा रे इधर से फैजल। Yep, we're out. What we found. كامل आजा वो। There you go. Oop. अरे यार वहाँ पे झुंड है। You guys can see them. 1 2 3। चलो Yeah, that's it. Right. Okay. So अभी हैं हम रॉक गार्डन पे। So रॉक गार्डन मतलब ये है रॉक गार्डन। नथिंग बट पत्थर। वहां तक जाता है। चलो पहले वैभव क्रॉस करेगा फिर मैं क्रॉस करूंगा।
रॉक गार्डन पे बैठ के आराम से सुस्ताया जा रहा है। वैभव और ये दोनों बुलेटें अपनी खड़ी हुई, बस यहाँ पे थोड़ी देर गप्पे मारेंगे, थोड़ा रेस्ट करेंगे, उसके बाद दैट वे। चलो नहीं आए ना, जेल जेल जल तो रही होगी। और बढ़ते हुए एक और पॉइंट की तरफ, आगे एक फोर्ट है। सो अभी खोए हुए रास्ते से हम लोग आगे बढ़े हैं एंड वी आर हियर। 360 डिग्री व्यू देखो यार जरा। मजेदार मजेदार। से सनराइज पॉइंट है यहाँ का, आना चाहिए था यार तुम लोग को। लेफ्ट लेफ्ट। और एक और स्पॉट पे हम पहुंचते हुए, आज तो ऑफ रोडिंग की रेल बना दी है। लुलू लेक, लुलू लुलू और मताओ। मजेदार। हाँ आहा, ऑफ रोड और आगे बढ़ गई है एंड वी आर नाउ एट लुलू लेक। दिखाओ लुलू लेक। नहीं घूमेगा, कैमरा घुमाओ, पूरा अगल बगल लिखा। मजेदार मजेदार मजेदार। आज का दिन एक नंबर जाता हुआ, बहुत तगड़ा आज का दिन यार, मजा आ रहा है। और जो नहीं आए हैं उनको ओके नाउ अब लुलू लेक हम छोड़ रहे हैं और वापस जा रहे हैं बाहर ट्रेल पे। देख लो जरा ट्रेल कैसे आए थे हम। जोड़ना भी इस जिंदगी का शुक्रिया सदके में। हाँ फाइनली ये लो जी, बड़ी ट्रेल पे हम वापस आ गए हैं। हमारा प्यारा वैभव खो गया था, उसको मैं वापस अंदर लेने आया हूँ। अच्छा चल, ये है रास्ता बाहर का। तो सिर्फ ऑफ रोड ही नहीं है, भूल भुलैया भी है। इसकी टांग 2 बार मार दिया मैंने इस पे। राइट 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 और पंजा दबा दो। ऑफ रोड 3 घंटे का मज़ा।
और अब थोड़ा रिफ्रेशमेंट के लिए कॉफ़ी वॉफ़ी पीने आ गए हम टोटल।